अचानक बदला मौसम, यहाँ हुई झमाझम बारिश। अगले 4 दिन ऐसा रहेगा मौसम। राजस्थान के कुछ जिलों में मंगलवार दोपहर बाद अचानक मौसम बदल गया। आसमान में काली घटाएं छाई, हवा के साथ बारिश हुई। बारिश होने से लोगों को उमस और गर्मी से राहत मिली। खरीफ की फसलों को खासा फायदा होगा। वहीं मौसम विभाग ने मंगलवार को 17 जिलों में बारिश का अलर्ट जारी कर रखा है। पिछले 24 घंटे में भीलवाड़ा, बारां, चित्तौड़गढ़, अजमेर, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा, उदयपुर और सवाई माधोपुर जिले में बारिश हुई है। प्रदेश में सर्वाधिक बारिश भीलवाड़ा के मांडल में 3 इंच तक बारिश दर्ज की गई। मौसम केंद्र जयपुर के ताज़ा वेदर रिपोर्ट के मुताबिक राजस्थान में अगले 4 दिन तक कोई बारिश का अलर्ट नहीं है। हालांकि कुछ जगह पर हल्की बारिश हो सकती है। दोपहर बाद धौलपुर शहर में बारिश हुई। बारिश का दौर करीब 1 घंटे तक रुक रुक कर चलता रहा। बारिश होने से उमस भरी गर्मी से बेहाल लोगों को राहत मिली। किसानों का कहना है कि इस बारिश से फसलों के लिए अमृत तुल्य साबित होगी। दौसा जिले मानसूर क्षेत्र में दोपहर को आसमान में काली घटाएं छा गई। इसके बाद कुछ देर बाद बारिश हुई। झालावाड़ के झालारा पाटन दोपहर को बरसात का दौर शुरू हुआ, जो करीब आधे घंटे तक चला। वहीं मौसम विभाग के अनुसार अलवर, बारां, भरतपुर और धौलपुर जिले में भारी बारिश की संभावना है। बाकी 13 जिलों में हल्की से मध्यम बारिश का अलर्ट जारी किया गया है।